अच्छा, ये अभी हम तार को रेडी कर रहे हैं। दोनों साइड की जो कॉर्नर्स हैं उनको जो है रेडी किया जा रहा है। फाइबर ऑप्टिक की जो वायर होती है टेप दूसरी नहीं पे अच्छा, ये पैच है, मतलब इसको कवर करेगा। जी ज्वाइंट मतलब इसको क्या बोलते हैं, जॉइंट। जी इस जॉइंट के अंदर जो तार को जो है ना वो डालेंगे ऐसे कि ताकि उसके ऊपर कोई और भी आए डब्बे पे तो तार पे कोई असर नहीं होगा। ऐसे ही है? हाँ जी सही हो गया। अब काम मसला है, बड़ा मजे का काम है ये। अच्छा, ये मैंने देखा फाइबर ऑप्टिक जहाँ पे वो जो बड़ी सड़कों की कंस्ट्रक्शन नहीं हो रही होती जी वहाँ पे भी यही होती है मेरे ख्याल से। हाँ जी अच्छा, ये मशीन सारी क्या काम करती है वाला? ये फाइबर स्प्लाइस करती है मतलब जोड़ देती है फाइबर के कनेक्शन को आपस में जोड़ देती है लेज़र के थ्रू। लेज़र होता है ना? इसके अंदर वो शोले उठता है ना हाँ। उसके साथ शीशा जुड़ जाता है आपस में ठीक शीशा है। होता है ना ये अच्छा, फाइबर। ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब इसमें से ये जो नीली वाली है, अच्छा, ये इसकी- कलर होते हैं ना इसके ठीक है। तो पता चल जाता है सिग्नल किस में आ रहा है। अच्छा, ये मशीन क्या करती है जी? ये क्लीव करती है प्रॉपर काट देती है सीधा ठीक है। वैसे शीशा जो उस वैसे करे ना तो वो आगे पीछे टूट जाता है ये वो ब्लेड लगा हुआ है। ठीक है। फाइबर ऑप्टिक की जो ये जो ब्लू वाली है इसके अंदर भी फाइबर ऑप्टिक है और जो ऑरेंज वाली है उस पर भी फाइबर ऑप्टिक है। फाइबर ऑप्टिक ये है ना नीचे वाला बिल्कुल ठीक है। ऊपर ये कलर कोडिंग की हुई है इसकी। ठीक है, ठीक है, कलर का पता चलता है इसके नंबर वाइज होते हैं ये 1 नंबर है ठीक है। ऑरेंज 2 नंबर होते हैं। ठीक है, अब ये प्रोसेस में ये जुड़ गया आपस में जुड़ गए हैं जी।
ये आपस में जुड़ गए हैं अभी। वाह क्या ये बात। हीट हो गया। हीट होके और पक्का कर देगा इसको। वो ऊपर जो ये होती है ना, हाँ ये कवर कर देता इसको। कवर हो जाए। अच्छा एक आपने उसको भी जोड़ा और इसको भी जोड़ेंगे, जी ऑरेंज को भी। ठीक है ऑरेंज को ले जाइए, इसका जो है कनेक्शन हो गया। अब दूसरा कनेक्शन एक और करने जा रहे हैं। ऑरेंज वाली लाइन को ऑरेंज के साथ जोड़ेंगे, ऑरेंज वाली फाइबर ऑप्टिक को ऑरेंज वाली फाइबर ऑप्टिक के साथ। ऐसा ये दोनों जोड़ आपस में लग गए, ग्रीन वाले के ब्लू वाला ब्लू के साथ और ऑरेंज वाला ऑरेंज वाले के साथ। अब ये कनेक्ट होने के बाद इसको इस कवर के साथ, इसको ऐसे इस प्लेट कवर के साथ ऐसे डाल लगा देंगे ताकि जो है ना कोई वज़न भी इसके ऊपर कोई आए, मसला मसाइल आए तो कोई प्रॉब्लम ना हो। ठीक है उनका एक करा रहे हैं काम, तो 3 लगा रहे हैं। काम में तो गाल ढूंढ एक मिनट ज़रा वीडियो आया नहीं सबर काट रहे हैं, शूट कर रहे हैं नाल वीडियो के लिए। ऐसे डालो। वो 3 बढ़िया कहानी है वैसे। प्राइवेट है अपना, प्राइवेट सारा कुछ प्राइवेट चल रहा है, गवर्नमेंट भी प्राइवेट ही है। टाइम